ಪ್ರಿಯ ವೀಕ್ಷಕರೇ, ಇಂದಿನ ನಮ್ಮ ಸಂದರ್ಶನದಲ್ಲಿ ರಾಮನಗರ ಜಿಲ್ಲೆಯ ಚನ್ನಪಟ್ಟಣ ತಾಲೂಕಿನ 27/4/2021 ನಡೆಯಲಿರುವ ನಗರಸಭೆ ಚುನಾವಣೆಯಲ್ಲಿ JDS ಪಕ್ಷದ ಅಭ್ಯರ್ಥಿನಿ ವಾರ್ಡ್ ನಂಬರ್ 27ರಲ್ಲಿ JDS ಪಕ್ಷದ ಅಭ್ಯರ್ಥಿನಿಯಾದಂತಹ ಶ್ರೀಮತಿ ನಿಗಾರ್ ಬೇಗಂ ಮತ್ತು ಅವರ ಯಜಮಾನರಾದ ಸುಮಾರು 2000 ಇಸ್ವಿದಿಂದಲೇ ಸತತವಾಗಿ ಜನಸೇವೆಗಳಲ್ಲಿ ತೊಡಗೊಂಡಿರುವಂತಹ ಹಾಲಿ JDS ಪಕ್ಷದ ಕಾರ್ಯಕರ್ತರು ಹಾಗೂ NSM ಮ್ಯಾಂಗೋ ಮಂಡಿಯ ಮಾಲೀಕರಾದಂತಹ ಸನ್ಮಾನ್ಯ ಶ್ರೀ ಶಾ ಮುಖ್ತಾರ್ನವರು ನಮ್ಮ ಉಪಸ್ಥಿತಿಯಲ್ಲಿದ್ದಾರೆ. ಈ ದಂಪತಿಗಳಿಗೆ ತಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಪರವಾಗಿ ಹಾಗೂ ನಮ್ಮ ನ್ಯಾಷನಲ್ ಪಾಲಿಟಿಕ್ಸ್ ಪೊಲಿಟಿಷಿಯನ್ಸ್ ಇನ್ ಇಂಡಿಯಾ .com ಅಟ್ ಸೋಷಿಯಲ್ ಮೀಡಿಯಾ ಪರವಾಗಿ ಹಾರ್ದಿಕ ಸ್ವಾಗತ. ನಮ್ಮ ನಿಮ್ಮ ಮಾತುಗಳು ಪ್ರಾರಂಭಕ್ಕಿಂತ ಮುಂಚೆ ಮೇಡಮ್ ಅವರೇ, ತಮ್ಮ ಒಂದು ಕಿರು ಪರಿಚಯ ನಮ್ಮ ವೀಕ್ಷಕರಿಗೆ ಕೊಡಬೇಕಂತ ಕೇಳಿಕೊಳ್ತೇನೆ. ಅಸ್ಸಲಾಮು ಅಲೈಕುಮ್, ಎಲ್ಲರಿಗೆ ನಮಸ್ಕಾರಗಳು. ನನ್ನ ಹೆಸರು ನಿಗಾರ್ ಬೇಗಂ, ನನ್ನ ಫಾದರ್ ಹೆಸರು ಸೈಯದ್ ಇಬ್ರಾಹಿಂ, ನನ್ನ ಮದರ್ ಹೆಸರು ಮಲ್ಲಿಕಾ ಬೇಗಂ, ನಮ್ಮ ಹಸ್ಬೆಂಡ್ ಹೆಸರು ಶಾ ಮುಖ್ತಾರ್ ದಿಲಾವರಿ. ಮೇಡಮ್ ಅವರೇ, ಇಲ್ಲಿ ಅತಿ ಹೆಚ್ಚಿನ ಪ್ರಮಾಣಕ್ಕೆ ಉರ್ದು ಭಾಷೆ ಮಾತಾಡೋರು ಇದ್ದಾರೆ, ಅದಕ್ಕಾಗಿ ನಾನು ಕನ್ನಡ ಅಥವಾ ಉರ್ದುವಲ್ಲಿ ತಮಗೆ ಪ್ರಶ್ನೆಗಳನ್ನು ಕೇಳಲಾಗುವುದು. ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಕೇಳಿದಾಗ ದಯವಿಟ್ಟು ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ತಾವು ಉತ್ತರಗಳನ್ನು ಕೊಡಬೇಕು, ಮತ್ತು ಉರ್ದು ಭಾಷೆಯಲ್ಲಿ ಕೇಳಿದಾಗ, ಯಾಕಂದರೆ ಇಲ್ಲಿ ವಾರ್ಡಿನ ಜನರಿಗೆ ಸಂಪೂರ್ಣ ವಿಚಾರಗಳನ್ನು ತಲುಪಬೇಕಂತ ನಮ್ಮ ಉದ್ದೇಶ. ನಾವು ಯಾವ ವಾರ್ಡಿಂದ ಸ್ಪರ್ಧಿಸಿದ್ದೀರಾ, ಯಾವ ಪಕ್ಷದಿಂದ ಸ್ಪರ್ಧಿಸಿದ್ದೀರಾ? 27ನೇ ವಾರ್ಡಿಂದ JDS. ಮೇಡಮ್ ಅವರು ತುಂಬ ಸಂತೋಷ ಆಯಿತು, ತಮ್ಮ ಯಜಮಾನರು ಕೂಡ ನಮ್ಮ ಉಪಸ್ಥಿತಿಯಲ್ಲಿದ್ದಾರೆ, ಅವ್ರ ಹತ್ರ ಕೆಲವೊಂದು ವಿಚಾರಗಳನ್ನು ಮಾತಾಡಿ ಮತ್ತು ತಮ್ಮ ಒಂದು ಕಿರುಪರಿಚಯ ನಮ್ಮ ವಿಚಾರ. ಅಸ್ಸಲಾಮು ಅಲೈಕುಮ್, ಎಲ್ಲರಿಗೆ ನಮಸ್ಕಾರ. ನನ್ನ ಹೆಸರು ಬನ್ನಿ ಶಾ ಮುಖ್ತಾರ್, ನಮ್ಮ ತಂದೆ ಹೆಸರು ಶಾ ನಜ್ಬುದ್ದೀನ್, ನಮ್ಮ ತಾಯಿ ಹೆಸರು ಬನ್ನಿ ಸೊಹ್ರಾ ಬಾನು. ಸರಿ, ತಮ್ಮ ಧರ್ಮಪತ್ನಿ ಅವರು ಎಷ್ಟನೇ ವಾರ್ಡಲ್ಲಿ ಸ್ಪರ್ಧಿಸ್ತಿರೋದು? 27ನೇ ವಾರ್ಡಿಂದ. JDS ಪಕ್ಷದಿಂದ? JDS ಪಕ್ಷದಿಂದ. ಇದಕ್ಕಿಂತ ಮುಂಚೆ ತಾವು ಎಷ್ಟು ವರ್ಷದಿಂದ ಸಾಮಾಜಿಕ ಸೇವೆಗಳಲ್ಲಿ ತೊಡಗೊಂಡಿದ್ರಿ? 15 ವರ್ಷದಿಂದ ಸೇವಾ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. ಏನೇನು ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ರಿ ಸೇವೆ, ಯಾವ ರೀತಿಯಿಂದ ಸೇವೆ ಸಲ್ಲಿಸ್ತಾ ಇದ್ರಿ? ಯಾವ ರೀತಿಯಿಂದ ಅಂದರೆ, ನಮ್ಮ ಅಣ್ಣ ಶಾ ನವಾಜ್ ಅಂತ ಇದ್ದರು, ನಮ್ಮ ಗುರು ಅವರು, ಅವ್ರು ಬಂದ್ಬಿಟ್ಟು JDS ಪಕ್ಷದಿಂದನೇ ಇದ್ದಿದ್ದು ಅವರು. ಈ ಎಷ್ಟಾರ ಏನಾರ ಕೆಲಸ ಇರಲಿ, ತಾವು ಒಂದು ಮಾತು ಇದ್ದ ಮಧ್ಯಾಹ್ನದಲ್ಲಿ ಒಂದು ಮಾತು ಹೇಳ್ತೀನಿ. ನಮ್ಮ ಅಣ್ಣ ಇಲ್ಲಿ ವಾಸ ಇದ್ದಿದ್ದು, ನಾನು ಇಲ್ಲೇ ವಾಸ ಇದ್ದೀನಿ, ಸುಮಾರು 10 ವರ್ಷದಿಂದ ವಾಸ ಇದ್ದೀನಿ ಇಲ್ಲೇ. ಈ ವಾರ್ಡ್ 27ನೇ ವಾರ್ಡು, ಮುಂಚೆ ಬನ್ನಿ 28ನೇ ವಾರ್ಡ್ ಇತ್ತು, ಈಗ 27ನೇ ವಾರ್ಡ್ ಆಗಿದೆ. 27ನೇ ವಾರ್ಡಿಂದ ನಮ್ಮ ಧರ್ಮಪತ್ನಿ ನಿಗಾರ್ ಬೇಗಮ್ ಅವ್ರಿಗೆ ನಿಲ್ಲಿಸಿದ್ದೀನಿ ಇಲೆಕ್ಷನ್ಗೆ. ಈ ಇಲೆಕ್ಷನ್ಗೆ ನಿಲ್ಲಿಸಿ ಏನಕ್ಕೆ ನಿಲ್ಲಿಸಿದ್ದೀನಿ ಅಂದರೆ, ಇಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ವಾರ್ಡ್ನಲ್ಲಿ ಏನಾಗಿದೆ ಅಂದರೆ, ಮೋರಿ ಇಲ್ಲ, ಕರೆಂಟ್ ಇಲ್ಲ, ರೋಡ್ ಇಲ್ಲ, ಇಲ್ಲಿ ಮನೆಗಳು ಕಟ್ಕೋಬಿಟ್ಟವ್ರೆ. ಮನೆಗಳು ಕಟ್ಕೊಂಡಿರೋದ್ರೆ ಮಳೆ ಬಂದರೆ ಇಲ್ಲಿ ತಾವು ಓಡಾಡೋಕ್ಕೆ ಭಾಳ ಕಷ್ಟ ಇದೆ ಎಲ್ಲರಿಗೆ, ಜನಗಳಿಗೆ. ಈ ವಾರ್ಡಿಂದ ಈಚೆ ಅವ್ರು ಬಂದರೆ ಇಲ್ಲಿದ್ದರೆ ಎಲ್ಲರಿಗೆ ತೊಂದರೆ ಇದೆ. ಇದೇ ವಾರ್ಡ್ನಲ್ಲಿ ನಾವು ಇದ್ದು ಇಲ್ಲಿ ನೋಡಿದ್ರು, ಯಾರು ಇಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ಜಾಸ್ತಿ ಬಡವ್ರ ಜನ, ಅವರೇ ಬೇಕಾದ್ರು ಅವರೇ ಜನ, ಅವ್ರವ್ರ ಪಾಳಿಗೆ ಅವ್ರು ಇರ್ತಾರೆ. ನಾವು ಇಲ್ಲಿ ಬಂದಮೇಲೆ ಇಲ್ಲಿ ನಿಂತ್ಕೊಂಡು ನೋಡಿದ್ರೆ ಇಲ್ಲಿ ರೋಡು ಎಲ್ಲ ಭಾಳ ತೊಂದರೆ ಇತ್ತು. ಒಂದು ಬೋರ್ಡ್ ರೆಡಿ ಮಾಡೋಕ್ಕೆ ಆಗ್ತಾ ಇರಲಿಲ್ಲ ಯಾರ ಕೈಯಲ್ಲಿ. ನಾವೇ ನಿಂತ್ಕೊಂಡು ಇಲ್ಲಿ ರೋಡ್ ಎಲ್ಲ ರೆಡಿ ಮಾಡ್ತೀವಿ, ಮಣ್ಣಾಕ್ತೀವಿ. ತಾವು ಎಲ್ಲ ವಾಳೋರಿಗೆ ಕೇಳ್ಬೋದು, ನೀವು ನಮಗೆ ಅಂತ ಇಲ್ಲ, ಬೇರೆ ಎಲ್ಲರಿಗೆ ಹೇಳ್ಬೋದು. ಎಲ್ಲರೂ ನಮಗೆ ಹೇಳಿ ನಿಲ್ಸೋರೋ ಇಲ್ಲಿ ಏನಂದರೆ, ನೀವು ಇದೆಲ್ಲ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀರಾ ಅದಕ್ಕೆ ನೀವು ನಿಲ್ಲಿಸಿ. ನಾವು ಹೇಳಿದ್ರು ಇಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಇದ್ದಲ್ಲಿ ಲೇಡೀಸ್ಗೆ ನಿಲ್ಸಲ್ಲ ಅಂತ. ಅವರೆಲ್ಲ ಹೇಳಿದ್ರು ಇಲ್ಲ ನೀವು ನಿಲ್ಲಿಸಿ, ನಿಮ್ಮ ಮನೆಯವರು ಗ್ರ್ಯಾಜುಯೇಟ್ ಅವರೆ, ಬಿ ಕಾಮ್ ಪಾಸ್ ಆಗೋರೆ, ಏನವರು ತಾವು ಬರೀ ಒಂದು ಅಜೆಂಡೆನಲ್ಲಿ ಮಾತಾಡ್ತಾರೆ, ತಾವು ಎಲ್ಲ ನೀವೇ ತಿರುಗಿ ಸೋಷಲ್ ವರ್ಕ್ ಎಲ್ಲ ಮಾಡ್ತೀರಾ, ನಗರಸಭೆಯಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ನಿಮಗೆ ಪರಿಚಯವ್ರು ಅವರೆ, ಏನು ಕೆಲಸ ಐತೆ ಮಾಡ್ಬೋದು, ನಾವು ಎಲ್ಲರು ನಿಮಗೆ ಸಾಥ್ ಕೊಡ್ತೀನಿ, ನೀವು ನಿಂತ್ಕೊಳ್ಳಿ, ನಿಂತ್ಕೊಂಡು ಇಲೆಕ್ಷನ್ಗೆ ನೀವು ನಮ್ಮ JDS ಪಕ್ಷದಿಂದ ಓಡಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀರಾ, JDS ಪಕ್ಷದಿಂದ ಒಂದು ಬಿ ಕಾಮ್ ಬೀರಿ ಇತ್ತೊಗೊಳ್ಳಿ, ಬಿ ಫಾರ್ಮ್ ತೊಗೊಳ್ಳಿ. ಬಿ ಫಾರ್ಮ್ ತೊಗೊಂಡೆ ಎಲ್ಲ ನಾನು ನಮ್ಮ ಕುಮಾರಸ್ವಾಮಿ ಕುಮಾರಣ್ಣ ಅವ್ರಿಗೆ ಎಲ್ಲರಿಗೆ ನಮಸ್ಕಾರ ಮಾಡ್ತೀನಿ. ಕುಮಾರಣ್ಣನಿಗೆ, ಕುಮಾರಸ್ವಾಮಿ ಅವ್ರಿಗೆ, ಅನಿತಾ ಕುಮಾರಸ್ವಾಮಿ ಅವ್ರಿಗೆ ಎಲ್ಲರಿಗೆ ನಮಸ್ಕಾರ ಮಾಡ್ತೀನಿ. JDS ಕಾರ್ಯಕರ್ತ ಅವ್ರಿಗೆ, JDS ಪಕ್ಷ ಅವ್ರಿಗೆ, ಆಮೇಲೆ ನಮ್ಮ ಚನ್ನಪಟ್ಟಣದಲ್ಲಿ ಇರೋದು JDS ಪಕ್ಷ ಅವ್ರಿಗೆ, ಯಾರ್ಯಾರು ವರ್ಕರ್ಸ್ ಅವರೇ, ದೊಡ್ಡವ್ರವ್ರೆ, ನನ್ನಿಂದ ಸೀನಿಯರ್ ಅವರೇ, ಎಲ್ಲರಿಗೆ ನಾನು ನಮಸ್ಕಾರ ಮಾಡ್ತೀನಿ. ಯಾಕಂದರೆ ಎಲ್ಲರೂ ನನಗೆ ಸಾಥ್ ಕೊಟ್ಟವ್ರೆ, ಎಲ್ಲರೂ ನನಗೆ ಸಾಥ್ ಕೊಟ್ಟು
ನನಗೆ ಬಿ ಫಾರ್ಮ್ ಎಲ್ಲ ತೊಗೊಂಡು ಕೊಟ್ಟರು. ನಾನು ಬಿ ಫಾರ್ಮ್ ತೊಗೊಂಡು ಬಂದಮೇಲೆ ನಾನು ಹೋಗಿ ಇದಕ್ಕೆ ಬಿ ಫಾರ್ಮು ಹಾಕಿ ಸಬ್ಮಿಟ್ ಮಾಡಿದ್ದೀನಿ. ಸಬ್ಮಿಟ್ ಮಾಡಿಬಿಟ್ಟು ಈ ಇಲೆಕ್ಷನ್ಗೆ ನಿಂತ್ಕೊಂಡಿದ್ದೀನಿ. ಈ ಇಲೆಕ್ಷನ್ಗೆ ನಿಂತ್ಕೊಳ್ಳಿಕ್ಕೆ ಏನಂದರೆ, ಇಲ್ಲಿ ಜನಗಳು ಎಲ್ಲ ನನಗೆ ನೀವು ನಿಂತ್ಕೊಡಿ, ನಿಮ್ಮ ಮನೆಯವ್ರಿಗೆ ನಿಂತ್ಕೊಡಿ, ನೀವೇ ಹೋರಾಟ ಮಾಡೋದು, ನಿಮ್ಮ ಮನೆಯವ್ರಿಗೆ ನಿಲ್ಲಿಸಿ ನಾವು ಎಲ್ಲ ಸಾಥ್ ಕೊಡ್ತೀನಿ ಅಂದರು. ಅದೋಸ್ಕರ ನಾನು ನಿಂತ್ಕೊಂಡಿದ್ದೀನಿ. ಇದರಲ್ಲಿ ಏನಾರು ತಪ್ಪಿದ್ರೆ ಎಲ್ಲರ ಇಲ್ಲ, ಭಾಳ ಸಂತೋಷ ಆಯಿತು. ಅಭಿಮಯ ಹಾಕಿ ರಹನೆ ವಾಲೆ ನಿವಾಸಿ ಜ್ಯಾದಾ ಸೆ ಜ್ಯಾದಾ ಉರ್ದು ಬಾತ್ ಕರ್ತೆ ಹೈ, ಇಸಿಲಿಯೆ ಮೈ ಆಪ್ ಲೋಗೋಂ ಕೋ ಹಿಂದಿ ಔರ್ ಉರ್ದು ಮೇ ಬಾತ್ ಕರ್ನಾ ಜ್ಯಾದಾ ತವಜ್ಜೊ ದೇತಾ ಹೂಂ. ಮೇಡಮ್, ಆಪ್ಕಾ ಕ್ಯಾ ಮಕ್ಸದ್ ಥಾ ಜೋ ಆಪ್ ಇಸ್ ಮರ್ತಬಾ ಜೋ ಜೈಸಾ ಕಿ ಆಪ್ಕೆ ಹಸ್ಬೆಂಡ್ ನೇ ಅಭಿ ಅಭಿ ಕಹಾ ಕಿ ಯಹಾಂ ಕೆ ಲೋಗೋ ನೇ ಸಬ್ ಮಿಲ್ಕರ್ ಜೆ ಡಿ ಎಸ್ ಮೇ ತುಮಾರಾ ರಸೂಖ್ ಹೈ, ಆಪ್ಕೆ ಬೀವಿ ಪಡೇ ಲಿಖೆ ಹೈ, ಬಿ ಎ ಗ್ರಾಜುಯೇಟ್ಸ್ ಹೈ, ತೋ ಬಹುತ್ ಡೆವಲಪ್ಮೆಂಟ್ ಆ ಸಕ್ತಾ ಹೈ ವಾರ್ಡ್ ಮೇ ಯೇ ಸಬ್ ಆಪ್ ಅಭಿ ಅಭಿ ಉನ್ಹೋನೆ ಕನ್ನಡಾ ಮೇ ಬಾತ್ ಬತಾಯಿ. ಆಪ್ಕೋ कोई डर महसूस नहीं हुआ कि मैं एक लेडीज हूँ, आज तक घर से बाहर नहीं गई, मैं काउंसलर बन गई तो कैसे क्या, ये कुछ डर वगैरह मिला था आपके? डर कुछ ऐसा नहीं हुआ. एक्चुअली में क्या था, हम 21वीं वार्ड में हैं, 21वीं वार्ड से अब प्रेजेंटली भी हमारा वोट जो है 21वीं वार्ड में है. यानी आप रहने वाले थे 21 वार्ड में, 21वीं वार्ड में, 27 में आके खड़ने में आपको दिक्कत नहीं होती? नहीं नहीं, क्योंकि 10 साल पहले हम वो वार्ड से ये वार्ड शिफ्ट हुए. जब यहाँ शिफ्ट हुए तो यहाँ का प्रॉब्लम देखा. 21वीं वार्ड में बहुत सारे फैसिलिटीज हैं जहाँ के यहाँ नहीं है. ये वार्ड में बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं, बहुत स्लमी एरियाज हैं, इसलिए हमारे हस्बैंड बहुत सपोर्ट किए उन लोगों को. वो लोग सभी हमें आज सपोर्ट करने के लिए खड़े हुए हैं, इसलिए हमें तो इतना कॉन्फिडेंस के साथ है कि अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ के रहने वाले जितने भी लोग हैं आपकी तरफ, आपके हस्बैंड की खिदमत को अंजाम दे रहे हैं, तो देख कर जरूर उनकी तरफ होंगे. हाँ. अच्छा, अब तक तो सोशल वर्क में आप तो इन्वॉल्वमेंट नहीं लेते, आपके हस्बैंड ने बहुत सारा किया. हाँ. आपका पहला है. हाँ. मतलब एक पॉलिटिक्स में भी और सोशल वर्क में भी, और हमें जो जानकारी के मुताबिक आपके हस्बैंड के भाई भी आपके उनके उस्ताद भी मानते हैं, आपके हस्बैंड खुद उनके उस्ताद भी मानते हैं. इतना बड़ा बैकग्राउंड आपके हाथ में है, आप जब जीतेंगे तो अगर यहाँ के लोग अगर आपको जिताएंगे तो आप इन लोगों को क्या क्या खिलाएंगे, क्या क्या काम करा देंगे? पहली बात, हमारे हस्बैंड ये चीज़ सोच के हैं, वो है हॉस्पिटल के बारे में. जो उधर दूसरे वार्ड हैं उधर सभी एक छोटे छोटे नर्सिंग होम वैसा गवर्नमेंट से इशू हो के है, जो ये वार्ड में नहीं है. यहाँ के लेडीज़ वहाँ तक जाना है, बहुत प्रॉब्लम होता है. अगर आप भी एक लेडीज़, मैं भी जाके हूँ, आप भी एक लेडीज़, मुझे भी बहुत सारा प्रॉब्लम्स हुए थे. इसलिए देखिए, पहली बात हॉस्पिटल की फैसिलिटी के बारे में सोच के हैं, उसके बाद में जो भी यहाँ का है वो ज़रूर इंशाल्लाह जो हमारे बस में है हमें ज़रूर से. सर आप बताएं मैडम के साथ में, क्योंकि आप तो एक महंगा मंडी के मालिक भी हैं, अब तो आपका आम का सीजन है, आप बहुत बिजी रहते हैं मैं जानता हूँ. हाँ. इसके बाद भी आपका जो ये होता है फ्रूट का मंडी, इसकी वजह से आप ज़रा बिजी रहते हैं. बिजी रहते हैं मैडम, जीतने के बाद उनके साथ में घूम फिर कर आप भी काम करा सकते हैं क्या? लोगों की खिदमत आप भी करेंगे या नहीं करेंगे? हालांकि मैडम को खड़ाने का मकसद देखी छे थे, क्या बोले तो ये लेडीज़ वार्ड हो गई, लेडीज़ वार्ड हो गई, इधर कोई दिक्कत, बहुत सी दिक्कत दिखी इधर. जैसा कि ये क्लावर इस वार्ड के थी, वहाँ गया था हमारा क्लावर इसके थे, अभी लेडीज़ को नहीं खड़ाना बोल के फिर भी मैं खड़ाने का मकसद क्या है बोले तो, ये वार्ड के वजह से मेरी लेडीज़ को खड़ाया हूँ. क्या वजह बोले तो, जेंट्स करके बोल के मैं और 5 साल पीछे ठहलना, इनको ही खड़ा के मीटिंग कट है एजेंडे के ऊपर, हम अभी साथ में काम करते हैं, जरूर साथ में काम करते हैं. बात की आपने. अब यहाँ पे अहम मसला जो मैडम ने अभी भी बताया है कि हॉस्पिटल की फैसिलिटीज नहीं है, खासकर स्पेशली लेडीज महिलाओं के लिए, महिला गर्भिणी महिला, बाढ़ती महिला जो प्रेग्नेंट लेडीज रहते हैं, बाहर जाने के लिए बहुत दिक्कत है और परेशानी. अगर आपके वार्ड के करीब में, बाजू के वार्ड में हो या आपके वार्ड में हो, कहीं आ जाए तो आसानी होगी. मैडम ने अभी अभी कहा, क्या इसके बारे में आपने खुद सोचा था, इसके बारे में कुछ करना की कोशिश में है? हाँ, क्यों बोले तो अभी
डिलीवरी होती है, डिलीवरी होने के बाद बच्चों को इंडिशंस दिलाया जाता है। ये इंडिशन के वास्ते इधर से ऑटो करके जाते हैं, थोड़े औरतें हैं उनके शोहर कमाने चल जाती हैं, बच्चों को इधर से उधर तक ले लेके जाते हैं, इधर से उधर तक ले लेके जाते हैं। उसी के लिए इधर एक फर्स्ट हमारा एजेंडा क्या है बोले तो, फर्स्ट एक गवर्नमेंट हॉस्पिटल, मिनी गवर्नमेंट हॉस्पिटल इधर लेके आना। इधर से बहुत से खेड़े हैं हमारे हिंदू भाई के, बहुत से खेड़े हैं वो भी इधर आएंगे, आसपास में बहुत से घर आए हैं इधर, उसी के लिए ये एजेंडा फर्स्ट हमारा है। अच्छी बात है सर, मैं ये 2-3 दिनों से यहाँ पे पूरा सर्वे करते आ रहा हूँ, बहुत सारे वार्डों में मैंने गया हूँ। यहाँ आपके वार्ड की परिस्थिति पानी के खिलाफ सबसे ज़्यादा लोगों ने बताई है मुझे, और यहाँ पे गंदगी सफाई भी नहीं रहती। सबसे पहली बात, यहाँ के मुस्लिम ज़्यादा हैं तो बाकी तो आधा ईमान कहलाता है इस्लाम में। सही, आप भी एक मुसलमान हैं, आप भी ईमान वाले हैं, आप भी इसको बेहतर समझ सकते हैं, उसके बावजूद पाकी सफाई नहीं है चरंडियों में। तो इसकी तरफ आप जी, आपके बीवी यानी कि आपके बीवी जीतने के बाद आप इसकी तरफ क्या तवज्जो देना चाहेंगे? सबसे पहले मेरा मकसद क्या है बोले तो, इधर मोरियांग का काम कराना का है। नेक्स्ट क्या है बोले तो, पानी फिल्टर दलाने का है। फिल्टर ऑलरेडी हैं इधर दो, उसकी सहूलत मेंटेनेंस नहीं है, उसका मेंटेनेंस नहीं है। वो मेंटेनेंस का भी करेंगे और एक भी एक फिल्टर दिलाएंगे। इधर एक खारे पानी की और एक बोर भी चाहिए। मीठे पानी का थोड़ा प्रॉब्लम है, अभी ये नगर सभा को मिल गया है। अभी नगर सभा में हमारे बीबी जाके उधर बैठेंगे नगर सभा में, तो बोले तो हमें दो जने इंशाल्लाह मिल के इधर एक मीठा पानी कावेरी पानी ले लेने का मकसद है हमारा। मकसद हर एक घर को पॉइंट देना पानी का, हर एक पानी का पॉइंट देने का ज़रूरी है। और नेक्स्ट बोले तो, और क्या बोले तो, इधर बहुत से काम हम करा के हैं। यह खड़ने से पहले और खड़ाने का हमारा मकसद नहीं था, अब यह खड़ाने से पहले की बात बोल रहा हूँ। इधर रोड ढंग से नहीं थे, बारिश पड़ा तो गाड़ी आना जाना बहुत मुश्किल थी, टू व्हीलर आना जाना मुश्किल थी। इधर पूरा इधर हमारे बड़े भाई ब्रादर से उस टेम्पो से हम इधर काम करा के हैं। इधर मट्टी दलें, जेसीपी से पाक करें, और इधर रोड नहीं था, सबको साइड वालों को बुला के 3-3 अड़ी रोड छोड़ के 9 अड़ी का रोड करे। क्यों बोले तो, पूरे कुछ काम को आना जाना बोले बाजू बोले तो, इधर से उधर, उधर से इधर आना, सेंटर में से आना बोल के हम इतना काम करके हैं। जी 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 जी, अच्छी बात है। वक्त की कमी की वजह से मैं 2 सवालों में अपनी बात को ख़त्म करना चाहता हूँ। मैडम, मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ, कोरोना वायरस का बहुत सारा लफड़े चल रहे हैं, अभी भी चल रहे हैं, ख़त्म नहीं हुए। लॉकडाउन जैसी परिस्थिति हमारे यहाँ 8 से 10 महीने तक लगा दिया गया था हिंदुस्तान के सरकार की तरफ से। ऐसे माहौल में बहुत सारे गरीब गुरबा कहीं पर भी जाके काम काज नहीं कर सकते, खाने की तंगी, ऐसे मसाइल में मुझे खबर मिली है कि आप लोगों ने ज़्यादा से ज़्यादा उसके अंदर योगदान किया, ज़्यादा से ज़्यादा आपने वहाँ पर दिया, ये कितनी बात सच है ये वीडियो में हमारे दर्शकों के सामने कुछ बताना चाहेंगे? ज़रूर, पहले तो अल्लाह है, उसके बाद जो भी प्रॉब्लम्स थे कोरोना वायरस के, जो भी गरीब थे उनके लिए बहुत सारा अनाज और बहुत सारा खाने के लिए बहुत सारे चीज़ सब इन्होंने बहुत मदद की उन लोगों की। तो आपके दिमाग में कैसे आया सर ये, क्या क्या किए थे आपने? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह आप बोल रहे हैं, आप बता रहे हैं तो मैं बोलना चाह रहा हूँ। ये बोलने की वजह नहीं है ये, क्यों बोले तो हम अल्लाह के नाम पे करके हैं वो। जी जी जी, जो हम करके हैं अल्लाह का मकसद है वो, ये दिखाने का चीज नहीं है, हम दिखा के कुछ भी करने का मकसद नहीं है। ये जो भी है अल्लाह के नाम से किया है, ये करके हैं बोल के आज हम ना आ रहे बीबी को ये खड़ाने का मकसद है, करके ऐसा नहीं है, खड़ाने का मकसद नहीं है, ये करके हैं। क्यों बोले तो हम करके हैं, दिखा के करके नहीं, कोई फोटो पकड़ के करके नहीं, हमारा का मकसद। सही बात है सर, मैं इसलिए इस बात के ऊपर तवज्जो देना चाहा। हो सकता है आपके जैसे थोड़ा कुछ इख्तियात रखते हों जो दूसरों की खिदमत करना चाहते हैं, वो लोग घरों में बैठ जाते हैं। सही बात, हो सकता है आपकी बात सुनने के बाद उनके अंदर भी शर्म महसूस हो और के लिए कुछ करे, ये मेरा मकसद था इसलिए पूछ रहा हूँ। अच्छा, क्या क्या खिदमत अंजाम दिया सर आपने उस वक्त, क्या क्या खिदमत अंजाम? आप पूछ रहे हैं तो बता रहा हूँ। जी बताइए जरूर। हमें कुछ हमारे हाथ से हुआ सो अल्लाह दिया सो करे, चावल थोड़ा अनाज रहता है ना, अनाज जो पहुँचाना है हमारी एक टीम वर्क है, टीम वर्क के तरह से हर एक घर में पहुँचाए सर। अल्हम्दुलिल्लाह हम कम बोले तो एक 500 से एक टाइम 500, एक टाइम 500, एक टाइम 500 बोल के 4 टाइम 500 घर को 2000 तक इंशाल्लाह हम पहुंचा के। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान
हमारा भाई है जहीर भाई बोल के, उनका भी उसमें ताउन है जी, हम जी, सब मिलके इसमें करके आपके पूरे भाई बहनों ने मिलकर हाँ, उसकी तरफ तवज्जो दिए थे, तवज्जो दिए। ये कहीं और से फंड या पार्टी फंड? नहीं नहीं नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं, नहीं नहीं ऐसा कुछ भी नहीं ऐसा। अच्छा, कुमार स्वामी जी वो उस वक्त यहाँ के माजी उप मुख्यमंत्री थे, यहाँ के प्रेजेंट एमएलए भी थे, सही बात। वैसे सिचुएशन में ये हालत आए थे, वहाँ से भी कुछ आया था क्या फंड? हाँ आया था, वहाँ से भी आया था। वो थोड़े हमारे सीनियर है ना, सीनियर के हाथ में आया था, वो सीनियर मिलके करके। अच्छा, वो हमारे को भी ताउन करने का आया था, हम कर रहे हैं ताउन करके, हम बोल दिए। बहुत अच्छी बात है, बहुत सारी बातचीत करने वाला था लेकिन वक्त की नजाकत को समझते हुए आखिरी सवाल करके मैं अपनी बात को खत्म करना चाहता हूँ। इस वीडियो के माध्यम से आपके वार्ड में रहने वाले 27 नंबर वार्ड के लोगों को 27/4/2021 में होने वाले चुनाव के इंतखाबात के मुताबिक आप इन आपके वार्ड के रहने वाले शख्सों को क्या कहना चाहेंगे, क्या कुछ मैसेज देना चाहेंगे? हमारे वार्ड वालों को कुछ भी बोलने की ज़रूरत ही नहीं है, कुछ भी बोलने की 27 वार्ड वालों को कुछ भी बोलने की ज़रूरत ही नहीं है। क्यों बोले तो सब उनको मालूम है। हम खड़ाने का मकसद क्या है, हम खड़ाने का मकसद ही हमारे वार्ड वाले हैं, हमारा हमारे वार्ड वाले 27 वार्ड वाले ही मकसद है हमारे बीबी को खड़ाने का। मैं खुद जाकर खड़ा, खुद चाह के खड़ा के हैं, हमारे कहीं बहक जाते हैं। नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, नहीं ये हो जाता है, इंसान है, कहीं भटक जाते हैं। नहीं, शैतान तो हमेशा पीछे लगा रहता है। फर्स्ट तो अल्लाह के ऊपर भरोसा है, उसके बाद मेरे वार्ड वालों के ऊपर भरोसा है, ऊपर कॉन्फिडेंस है, कॉन्फिडेंस है। लेकिन उन लोगों को जो भटक सकते हैं, उन लोगों को इस वीडियो के माध्यम से क्या कहना चाहेंगे, क्या मैसेज देना चाहेंगे? हमारे वार्ड वालों को मैं मैसेज देना क्या चाहता हूँ बोले तो, आप एक 20 साल से सुजात अम्मा को जिता ले कहीं, हमारे दूसरे कांग्रेस आरिफ भाई बोल के उनको जिता ले क्या कहें। मेरा बोलने का मकसद क्या है, आप सोच समझ कर जो काबिलियत है देख कर आप वोट दीजिए, इतना मेरा मकसद है, दूसरा कुछ नहीं है। बहुत बड़ी बात है, इतना मकसद है, आप सोच समझ के वोट दीजिए। मैं ऐसा बोलूंगा कि मंजे ही वोट डालो नहीं, जो काम करते हैं, हर एक काम का करने का मकसद है, जज्बा है, वो सोच समझ के दीजिए, आपके हाथ में। ये आपका बहुत अच्छा अंदाज बयान था। आज तक की हिस्ट्री में हम लोगों ने कहा कि सभी कहते हैं कि हमें वोट दो, आपने कहा कि जो डेवलपमेंट लाना चाहेगा, जिसकी सोच अच्छी, सोच अच्छी है, यही तो हमारा भी मेन मकसद है। नो योर लीडर बिफोर यू वोट, जो अपने अपने वोट देने के लिए अपने लीडर्स के बारे में अच्छी तरह से जानकारी करके दें, यही हमारा भी मेन मकसद है। बहुत सारी बातचीत हम कर सकते थे लेकिन वक्त की नजाकत को समझते हुए ನಮ್ಮ ನಿಮ್ಮ ಮಾತುಗಳು ಕೇಳ್ತಾ ಇರುವ, ನೋಡ್ತಾ ಇರುವ, ಕೇಳ್ತಾ ಇರುವ ನಮ್ಮ ವೀಕ್ಷಕರ ಪರವಾಗಿ ಹಾಗೂ ನಮ್ಮ ನ್ಯಾಷನಲ್ ಪಾಲಿಟಿಕ್ಸ್ ಪೊಲಿಟಿಷಿಯನ್ಸ್ ಇನ್ ಇಂಡಿಯಾ .com ಅಟ್ ಸೋಷಿಯಲ್ ಮೀಡಿಯಾ ಪರವಾಗಿ ಇಬ್ಬರು ದಂಪತಿಗಳಿಗೂ ಧನ್ಯವಾದಗಳು, ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ವೀಕ್ಷಕರೇ, ತಾವು ವೀಕ್ಷಿಸಿದಿರಿ ರಾಮನಗರ ಜಿಲ್ಲೆಯ ಚನ್ನಪಟ್ಟಣ ತಾಲೂಕಿನ 27/4/2021 ನಡೆಯಲಿರುವ ನಗರಸಭೆ ಚುನಾವಣೆಯಲ್ಲಿ JDS ಪಕ್ಷದ ವಾರ್ಡ್ ನಂಬರ್ 27 ಅಭ್ಯರ್ಥಿನಿಯಾದಂತಹ ಶ್ರೀಮತಿ ನಾಗ ನಿಗಾದ್ ಬೇಗಂ ಮತ್ತು ಅವರ ಯಜಮಾನರಾದ ಸುಮಾರು 2005 ಸತತವಾಗಿ ಜನಸೇವೆಗಳಲ್ಲಿ ತೊಡ್ಕೊಂಡಿರುವಂತಹ ಹಾಗೂ ಹಾಲಿ JDS ಪಕ್ಷದ ಕಾರ್ಯಕರ್ತರು, NSM ಮ್ಯಾಂಗೋ ಮಂಡಿಯ ಮಾಲೀಕರಾದಂತಹ ಸನ್ಮಾನ್ಯ ಶ್ರೀ ಶಾ ಮುಖ್ತಾರ್ನವರ ಮಾತುಗಳನ್ನು ತಾವು ಕೇಳಿದ್ರಿ. ಇನ್ನಷ್ಟು ವಿವರಗಳು, ಇನ್ನಷ್ಟು ಸುದ್ದಿಗಳನ್ನು ಈ ದಂಪತಿಗಳ ಬಗ್ಗೆ ತಿಳಿಯಲು ಇಂದೇ ಲಾಗನ್ ಮಾಡಿ www.politiciansinindia.com. ಜೈ ಹಿಂದ್, ಜೈ ಕರ್ನಾಟಕ.